स्पेस जो दिखने में बिल्कुल ब्लैक और खामोश नजर आती है, असल में यहाँ इतना कुछ हो रहा है जो ना ही हम सुन सकते हैं और ना ही समझ सकते हैं। इन आज से करीब 44 साल पहले 5 सितंबर 1977 को नासा ने एक स्पेस प्रोब इंटरस्टेलर स्पेस के लिए रवाना किया था। ये स्पेस प्रोब वॉयेजर 1 के नाम से जाना जाता है, जो पिछले 44 सालों से लगातार नासा के बेस स्टेशन से कांटेक्ट में है। वॉयेजर 1 को एक ऐसे मिशन पे रवाना किया गया था जहां से उसके वापस आने की कोई उम्मीद नहीं है। ये स्पेस प्रोब डीप स्पेस में 61,500 किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड से ट्रेवल कर रहा है और इस वक्त ये हमसे बहुत दूर खला के अंधेरों में तैरता हुआ हमें हमारे सोलर सिस्टम और इस यूनिवर्स के बारे में मालूमात भेज रहा है। और स्पेस के इस हिस्से को हम इंटरस्टेलर स्पेस भी कहते हैं। हमारी दुनिया से करोड़ों किलोमीटर दूर स्पेस की गहराइयों में वो क्या चीज थी जिसकी आवाज ने साइंसदानों के रोंगटे खड़े कर दिए थे। ये आवाज अर्थ से करीब 1400 करोड़ किलोमीटर दूर रिकॉर्ड की गई थी और ये एक ऐसी आवाज थी जो खत्म या कम होने का नाम भी नहीं ले रही थी। साइंसदानों ने कई दिनों तक इंतजार किया, लेकिन ये आवाज खत्म तो दूर की बात पर ये कम भी नहीं हो रही थी। देखते ही देखते 1 साल गुजरा, फिर दूसरा साल और फिर पूरे 3 सालों के बाद इस अजीबो गरीब आवाज की इंटेंसिटी में कुछ कमी देखी गई। ये आवाज वॉयेजर 1 की 44 सालों की हिस्ट्री में रिकॉर्ड होने वाली सबसे लंबी आवाज थी जिसने साइंसदानों की नींदें उड़ा रखी थी। खला में इतने ज्यादा डिस्टेंस तक फैलने वाली आवाज आखिर आ कहां से रही थी? लेकिन स्पेस में तो कोई आवाज ही नहीं होती, तो आखिर इसको रिकॉर्ड कैसे किया गया? ये बात हकीकत है कि स्पेस में जाते साथ ही कानों पर किसी किस्म की भी कोई आवाज नहीं पड़ती। हत्ता कि अगर स्पेस वॉक के दौरान एस्ट्रोनॉट्स के बिल्कुल बराबर में कोई धमाका ही क्यों ना हो जाए, वो धमाका दिखेगा तो सही, लेकिन उसकी आवाज कानों तक नहीं पहुंच सकेगी। बेशक हमारे कान इन वेव्स को नहीं सुन सकते, लेकिन वॉयेजर 1 ने इन वेव्स को रिकॉर्ड करके हमें अर्थ तक भेजा ताकि हम इनको डिकोड करके सुन सकें। यही वो अनोखी आवाज थी जो वॉयेजर 1 ने इंटरस्टेलर स्पेस से भेजी थी। कुछ साइंसदानों का कहना है कि ये आवाज स्पेस में मौजूद प्लाज्मा वेव्स के ट्रेवल करने से आई होगी, जबकि कुछ रिसर्चर्स का कहना है कि डीप स्पेस में जरूर कुछ ऐसी ताकतें मौजूद हैं जिनकी एनर्जी की वजह से ये आवाज पैदा होती है। ये पहली बार नहीं था जब वॉयेजर 1 ने हमें कोई अनोखी आवाज भेजी थी। इससे पहले भी नासा स्पेस से कई अनोखी आवाजें रिकॉर्ड करने में कामयाब हो चुका है। खामोशी के आलम में कुछ ऐसी आवाजें आने लगीं जो आधे सेकंड में ही गायब हो जाती थीं। ये आवाजें सुनकर ऐसा लग रहा था कि शायद कोई एलियन वॉरशिप लेजर बीम से वॉयेजर पर हमला करने की कोशिश कर रहा है। रिकॉर्ड होने वाली ये आवाजें, जिनको फास्ट रेडियो बर्स्ट कहा जाता है, कुछ ऐसी थी। ये आवाजें सुनकर साइंसदानों को एक बात तो कंफर्म हो गई कि हम जितना ज्यादा डीप स्पेस के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, हम उतना ज्यादा ही सवालों में उलझते जाएंगे। लेकिन इस अजीब आवाज की असल हकीकत अभी तक किसी को भी मालूम नहीं है। ये तो रही वो आवाजें जो नासा ने इंटरस्टेलर स्पेस से रिकॉर्ड की, लेकिन ऐसी अजीबो गरीब आवाजें रिकॉर्ड करने के लिए इतना दूर जाने की भी जरूरत नहीं है। हमारे अपने सोलर सिस्टम से भी नासा कई अनोखी और खौफनाक आवाजें रिकॉर्ड कर चुका है। यह जुपिटर का चांद जो गैनीमीड के नाम से जाना जाता है, और ये है इसकी आवाज जो वाकई आपके रोंगटे खड़े करने वाली है। साइंसदानों का मानना है कि ये आवाज ऐसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की है जिनसे पोलर लाइट्स बनती हैं। जिस तरह अर्थ के कई हिस्सों में आसमान पर पोलर लाइट्स नजर आती हैं, इसी तरह सैटर्न, जुपिटर और गैनीमीड में भी पोलर लाइट्स बनती हैं। सैटर्न जो हमारे सोलर सिस्टम का ही एक प्लेनेट है, नासा ने यहाँ से भी कुछ अजीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं।
नासा का मानना है कि ये आवाज कैसिनी स्पेसक्राफ्ट ने सैटर्न से निकलने वाली रेडियो वेव्स को कन्वर्ट करके भेजी है और ये भी शायद सैटर्न में मौजूद पोलर लाइट्स का ही नतीजा है।